हाँ, रिकॉर्डिंग। तो गाइस अभी मैं हूँ उमियम पे। अभी यहाँ से निकलेंगे, जाएंगे शिलोंग के भीतर। अभी का टाइम पे बहुत ठंड है शिलोंग। गाइस इस वीडियो पे मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा, बस पीओवी दिखाऊंगा आप लोग को, ठीक है। अभी के टाइम पे तो खुला है, शाम को यहाँ पे ट्रैफिक जाम हो जाता है। यहाँ पे 10 से 15 मिनट भी फंस सकते हो आप लोग कभी कभी। मैं ऑलरेडी यही जगह पर फंस चुका हूँ जाम पे 2 बार। थोड़ा पहले उमियम पे लग रहा था कि बहुत शाम हो गया, धूप ढल गया ऐसा लग रहा था। अभी थोड़ा शिलोंग की तरफ ऊपर बढ़ रहा हूँ तो देख रहा हूँ पूरा धूप है यहाँ पे। यहाँ पे तो देखो पूरा धूप है। ऐसा ही तरह शिलोंग का वेदर पूरा अनप्रेडिक्टेबल होता है। कभी कभी उस साइड पे बारिश होता है तो कभी कभी इस साइड पे धूप होता है एट द सेम टाइम। गाइस थोड़ा आगे पर एक बोलेरो है, उसका मडगार्ड चेक करना आप लोग। उसका मडगार्ड एक्चुअली में टायर है, टायर को कट करके उसने मडगार्ड का जैसा डिज़ाइन दिया। देखना गाइस, ये वाला देखो, ये देखो ये वाला। उसने पूरा मडगार्ड का जैसा डिज़ाइन दिया टायर को कट करके। मतलब मेघालय पे मॉडिफिकेशंस का तो क्या ही बोलो भाई साहब, नेक्स्ट लेवल वाला चीज़ है। गाइस अभी टाइम हो चुका है 3:55, मतलब 5 मिनट बाकी है 4 बजने को। और अभी सनसेट हो रहा है। मतलब सिंस अभी समर सीज़न है सो धूप अभी भी है, नहीं तो विंटर होता तो अभी तक तो धूप तो ख़त्म हो जाता कब का। और अभी धूप है बट ठंड है, मतलब हवा जो है वो बहुत ठंड है। और अभी हम आगे बढ़ रहे हैं शिलोंग के और विथ माय न्यू ESD। और अभी हाइट बढ़ना स्टार्ट हो गया, मतलब अभी हम लोग सिर्फ हाइट ही पकड़ेंगे, ये ऊंचा होते जाएगा ऊंचा होते जाएगा, ऐसा ही सीन होने वाला है अभी।
बहुत सुंदर सुंदर गाड़ी होता है मेघालय पे। ये लोग बहुत यूनिक मॉडिफिकेशंस करते हैं अपना गाड़ियों पे। वाह, यहाँ पे तो पूरा फोगी जैसा लग रहा है, कहीं पे आग लगा है। हवा तो पूरा ठंड होना स्टार्ट हो गया। और शिलोंग यहाँ से लगभग 3 से 4 किलोमीटर और दूर है। अभी हम आउटस्कर्ट वाला एरिया पे है, जैसे कि आप लोगों का जटिंगा हो गया, ऐसा ही टाइप का मतलब। शिलोंग पे क्या है कि आप लोगों को हमेशा यहाँ पे विंटर वेयर का कपड़ा कलेक्शंस मिलेगा अवेलेबल यहाँ पे हमेशा शिलोंग पे, क्योंकि शिलोंग पे लगभग होल ईयर ही ठंडा होता है। बस दिन को ही मतलब थोड़ा सा गर्मी होता है, तो प्लेन्स एरिया के जैसा नहीं, वो भी थोड़ा सा हीट होता है। उसके बाद फिर शाम को ठंड हो जाता है, तो पूरा साल ठंड में रहता है शिलोंग। और देखो गाइस कैसा ट्रैफिक रूल मेंटेन कर रहा है यहाँ का लोग। ये बीच का लैंड डिवाइडर को क्रॉस नहीं कर रहा है, सब लोग उस साइड पे है, एक्सेप्ट फॉर मी, बिकॉज बाइक लोग का यहाँ पे फिर ये बीच वाला पार्ट पे खाली स्पेस रहता है, इसलिए बाइकर्स को एडवांटेज है यहाँ पे शिलोंग पे। ये हो गया शिलोंग का ट्रैफिक। ओहो, बहुत क्लोज, बहुत क्लोज। ये देखो गाइस, ड्यूक 200 चलाता है डिलीवरी बॉय भी यहाँ का। बहुत खतरा जाम पे फंस चुका हूँ मैं। कितना मंथ्स के अंदर पूरा टेस्ट हो गया। अभी तक अरुणाचल गया, त्रिपुरा गया, अभी मेघालय भी लेके आया मैं, गुवाहाटी भी लेके आया। बहुत लंबा लंबा राइड कर दिया अभी तक, और ऑल काइंड ऑफ रीजन्स पे मैंने चढ़ाया अभी तक। अभी ये पहाड़ टेस्ट करने के लिए फिर आ गया मेघालय, और ऑफ रोडिंग टेस्ट करने के लिए हम गया जंपू हिल्स पे, और बर्फ़ में चलाने के लिए टेस्ट करने के लिए हम गया तवांग पे फिर। ओहो भाई साहब, क्या बहुत खतरा चलाता है ये लोग यार, देखता नहीं है मिरर को, अभी टच हो जाता है यार गाड़ी के साथ। शिलोंग का बाईपास एरिया पे पहुंच चुका है अभी, धान खेती। या राइट साइड चला जाता है चिरापुंजी, दौकी वगैरह। हम शिलोंग पे जाएंगे, इसीलिए लेफ्ट ले लिया हमने। शिलोंग पे जाकर टाइम पास करेंगे, माइंड फ्रेश करेंगे गाइस।
इस बार तो बिना मकसद का चला रहा हूँ गाइस, नो लोकेशन, कुछ सेट नहीं है। जहाँ पे मन किया वहाँ पे रुकेंगे, जहाँ पे मन किया वहाँ पे खाएंगे, ऐसा हैंग आउट। इसलिए कोई ग्रुप नहीं है, हम अकेला और मेरा एक दोस्त है साथ में, सोलो बाइक राइड कर रहा है हम लोग अभी। और करेंटली पहुँच चुका है शिलोंग पे। ये देखो गाइस, जीपीएस का ज़रूरत नहीं है अपन को शिलोंग में, ये अपना घर का रास्ता का जैसा है, ऑलरेडी सब मेमोराइज्ड है। अभी आराम से हम बिना फ़ोन टर्न ऑन करके, बिना जीपीएस यूज़ करके हम आराम से घूम सकते हैं शिलोंग पे। शिलोंग पे ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होता है। और अभी तक धूप नहीं डाला है, 4:20 हो चुका है अभी। अभी हमको लेना होगा राइड। ये वाला ट्रक देखो, ये सबसे सेक्सी ट्रक है शिलोंग का, जो बस बना दिया गया। धीरे धीरे चला रहा हूँ, पूरा लेफ्ट राइट, कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, कौन कहाँ पे क्या कर रहा है, सब कुछ देख के जा रहा हूँ आराम से, पूरा धीरे धीरे मतलब। और बहुत ठंड है यहाँ पे, अभी बहुत ठंड होना स्टार्ट हो गया। पुलिस मैम ने रुका दिया। मैम बहुत स्पीड में मैनेज कर रहा है। अरे यार कैसा चलाता है ये लोग, यहाँ देखो तो लड़की, वहाँ देखो तो सुंदर लड़की, सिर्फ हम लोग ही यहाँ पे लौंडा लोग आया है साथ में बाइक पे। अभी हम पहुँच चुका है मंदरथिंग वाला एरिया, और ये पूरा हाइड है, और ये हो जाता है शिलोंग का लास्ट मार्केट एरिया बोलूँगा। उसके बाद फिर वो शिलोंग ख़त्म हो जाएगा उसके बाद तो। और आते समय ये फास्ट एरिया पड़ता है फिर, वाइल एंटरिंग फ्रॉम सिलचर। बाइक को यहाँ पे पार्क किया, शायद कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होगा, लेन का अंदर तो है। थोड़ा आगे पर भी मिलेगा, आओ थोड़ा आगे पर खाएगा। सब टाइटल नहीं दिया वो लोग, खांसी में कुछ पुछ कर रहा था, समझ में नहीं मिला मुझे, उसका मतलब नहीं होगा शायद। बाप रे, हवा भी इतना ठंड है। कहीं पे खा लेते हैं। यहाँ पे रुका देते हैं, कुछ मिल जाएगा यहाँ पे शायद खाने के लिए। अंदर जाके पूछते हैं कुछ है क्या, कुछ है तो खा लेंगे। चल अंदर पे। यहाँ पे कुछ खाएंगे।
ये ले, देखते हैं क्या क्या। वहाँ पर बाहर पे तो बहुत ठंड है। मेन्यू में क्या है? मुझे नोटबुक क्यों दिया? मैं खुद ही लिखना है क्या? मुझे खुद लिखना पड़ेगा भैया। क्या खुद लिखूँ क्या? चिकन मशरूम फ्राइड राइस, ये होगा क्या? इटालियन पोर्क फ्राइड राइस। हाँ, ये भी एक दे दो। हाँ, फर्स्ट ब्रिंग टू प्लेन सूप, दैट विल बी बेटर। चलो देखो गाइस, पूरा शाम हो गया मेघालय पे, और ये रहा अपना ESD, यहाँ पे पार्क है। और थोड़ा देर बाद रेस्टोरेंट में खा के हम लोग निकल जाएंगे यहाँ से। ये आ गया अपना सूप, अभी आ गया हम लोग का चिकन ड्रमस्टिक्स। ये राइस अलग कलर है, मेरा ग्रीन कलर है। तो वापस पैक करके गुवाहाटी चले जाएंगे, और इसी के साथ हम एंड करते हैं अपना वीडियो को यहाँ पर ही, और मिलते हैं आप लोग के साथ हमारे दूसरा ब्लॉग्स में अगले कंटेंट के साथ। राइट हाथ राइट से।